हेलो दोस्तों, मैं रवि आपका भाई आपका दोस्त आपका मित्र स्वागत करता है आपके यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों तो आज हम बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी की टाइपिंग टेस्ट को लेकर और कट ऑफ के लेकर। दोस्तों कब तक इसका रिजल्ट आ जाएगा, सारा कुछ हम बात करने वाले। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होने वाली साथियों। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कट ऑफ के बारे में। कट ऑफ आपको लगभग पता होगी, एक बार मैं फिर रिवाइज करा देता हूँ। कट ऑफ देख लेना, इसके आसपास ही रहने वाली है, क्योंकि ये जो कट ऑफ आने वाली है साथियों, ये अपने 5 मल्टीपल में आने वाली है। मतलब क्या मतलब ये साथियों कि ये 5 गुना की कट ऑफ आने वाली है। कितने गुना की? 5 गुना की कट ऑफ आने वाली है। अगर आपका स्कोर, देखो जनरल की बात करता हूँ मैं साथियों, जनरल में अगर आपके 200 प्लस भी है तो आप अभी से टाइपिंग में लग जाओ। टाइम कम मिलेगा आपको, लगभग यहाँ पर आपको टाइम मिलेगा 1 या 1.5 माह का, 1 या 1.5 माह का मिलेगा। और यहाँ पर आपको देखो टाइपिंग एक तो हिंदी में होगी और एक इंग्लिश में होगी, दोनों में आपको कंपलसरी है साथियों, दोनों में आपको अच्छा स्कोर करना है। और एक इफिशियंसी होगी, जो इफिशियंसी में आपको पैराग्राफ के बारे में, टेबल के बारे में ये पूछा जाएगा, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो देखो जनरल में अगर आपके 200 प्लस भी है ना, तो ठीक ठाक स्कोर है साथियों। आप कट ऑफ के पास हो, अगर आपके 200 प्लस है तो आप टाइपिंग पे लग जाओ। ओबीसी की बात करता हूँ साथियों में, 190 और 200 प्लस मान लो, क्योंकि जनरल और ओबीसी में कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं रहता। ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं 190, एमबीसी की बात करता हूँ 185 साथियों, एससी की और एसटी की बात करता हूँ तो अगर 180 प्लस भी है तो आप टाइपिंग पे लग जाओ दोस्तों। क्योंकि देखो दोस्तों, ये जो कट ऑफ है दोस्तों, इसके आसपास ही कट ऑफ रहने वाली है। आपको टाइम यहाँ पर मिलने वाला है कितना, टाइपिंग के लिए बता रहा हूँ, 1 या 1.5 माह। ये 1 या 1.5 माह का आपको लगभग टाइम मिलेगा। रिजल्ट आने के आपके जस्ट 1 माह के बाद आपकी टाइपिंग होगी साथियों। और टाइपिंग बाय लैंग्वेज चलेगी, हिंदी और इंग्लिश। तो आपको अगर चीज़ें अच्छी लगी, अपने भाई को सपोर्ट जरूर करना साथियों। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें दोस्तों। आप लोगों का प्यार और सपोर्ट हमेशा बनाए रखिए। चलते हैं आगे, देखो यहाँ तक चीज़ें आपको पता होगी। अब बात करते हैं सेक्शन नंबर बी, मतलब अगर आपका टाइप यहाँ पर साथियों कट ऑफ क्लियर होती है तो आपको स्कोर कहाँ पर ज़्यादा खींचना है साथियों। और देखो अभी भी देख तो दोस्तों, अगर आप कट ऑफ के पास हो तो लास्ट फाइनल कट ऑफ में आपका नंबर आ सकता है। वो कैसे दोस्तों? लास्ट की सटीक रणनीति ही आपको फाइनल सिलेक्शन दिलाएगी। वो कैसे? देखो होता क्या है, इसके अंदर 2 पेपर होगा, ये आपको पता होगा। एक तो स्पीड टेस्ट का और इफिशिएंसी टेस्ट का। देखो स्पीड में बाय लैंग्वेज चलेगी, हिंदी और इंग्लिश, ये आपको देख लेना है। 5-5 मिनट मिलने वाले हैं और यहाँ पर आपको 25 नंबर इसमें मिलने वाले हैं हिंदी में, और 25 नंबर यहाँ पर मिलने वाले हैं इंग्लिश के अंदर। मतलब दोनों में यहाँ पर आपको नंबर दिए जाएंगे 50, और आपके ऊपर है आप कितने नंबर खींच कर ला सकते हो। देखो ऐसे एसटी की बात करता हूँ, मिनिमम भी है इसके अंदर। देखो आपका 20 नंबर तो आना ही आना है। अगर इसके अलावा अदर कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो 22.5 यहाँ पर आपका नंबर होना चाहिए। कितने में से? 50 में से, 25 में से नहीं, 50 में से, क्योंकि ये तो ज़्यादा हो जाएगा। देखो 50 में से आपके, अगर आप अदर कैंडिडेट हो किससे, SC ST के अलावा, तो आपको 22.5, और SC ST के हो तो 20 लाना है, आपको नंबर लाना है। और इफिशियंसी की मैं यहाँ पर बात करता हूँ, वहीं आपको दोनों मिलाकर यहाँ पर ओनली इफिशियंसी में टाइम मिलेगा 10 मिनट मिलेंगे, और 50 नंबर यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। और आपके ऊपर है यहाँ से आप कितना स्कोर खींच सकते हो। देखो यहाँ पर टोटल स्कोर रहने वाला है 100 नंबर की जंग है साथियों, और 100 नंबर काफ़ी होता है। और एक नंबर मेरिट को डिसाइड कर देता है दोस्तों। एक नंबर भी कभी कभी, एक नंबर से भी चीज़ें रह जाती है, तो 100 नंबर तो काफ़ी होते हैं। अभी भी आपके पास टाइम है, यहाँ से आप स्कोर काफ़ी अच्छा खींच सकते हो। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, कोई भी जानकारी चाहिए, तो नीचे कमेंट सेक्शन आप उसमें कमेंट कर सकते हो। देखो यहाँ पर जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको पता होना चाहिए। देखो इतना तो आपको पता होना चाहिए अगर आप टाइपिंग भी करते हो। और टाइपिंग के बारे में हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे दोस्तों, बिल्कुल बेसिक से हर चीज़ बताऊँगा। देखो कुर्ती देव 010 हिंदी फ़ॉन्ट शैली और कैलिबरी इंग्लिश की। देखो कैलिबरी तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगी, इसमें भी देख लेना। MS वर्ड आप अगर स्टार्ट करोगे तो उसके अंदर भी कैलिबरी आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिलने वाली है। देखो मिनिमम स्पीड आपकी होनी चाहिए 8000 की डिप्रेशन पर हाउस, मतलब 1 घंटे में आपके 8000 कीवर्ड प्रेस होने चाहिए, इतनी आपकी स्पीड होनी चाहिए। और इफ़िशियंसी की यहाँ पर मैं बात करता हूँ साथियों, तो इफ़िशियंसी में आपको क्या क्या पूछा जाएगा। देखो फॉर्मेटिंग टेस्ट, पैराग्राफ,
पेज, टेबल और प्रॉपर मेथड, फॉर्मेटिंग, लेटर, इनके बारे में आपको पूछा जाएगा। तो यहाँ तक चीज़ें आपकी क्लियर होगी दोस्तों। देखो ये बेसिक सी चीज़ें जो आपको पता होना चाहिए, आप अगर कट ऑफ क्लियर कर रहे हो तो इतना सा आपको पता होना चाहिए। देखो अब बात करते हैं इसके रिजल्ट को लेकर। देखो रिजल्ट कब तक आ सकता है इसका। देखो अगर रिजल्ट की मैं बात करता हूँ, जिस प्रकार से चीज़ें हो रही है, मतलब 1 बाय 1, तो मतलब राजस्थान हाई कोर्ट इस वैकेंसी को काफ़ी स्पीड से ले रहा है, मतलब हर चीज़ आपको प्रॉपर टाइम से होने वाली है। तो यहाँ पर अगर हम रिजल्ट की बात करते हैं तो मई, देखो रिजल्ट की मैं अगर यहाँ पर बात करता हूँ, चलो यहाँ पर नीचे मैं आपको बता देता हूँ। देखो रिजल्ट की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ साथियों, तो मई या जून में, मई, देखो मई एंडिंग में या जून फर्स्ट वीक को या सेकंड वीक को आपका रिजल्ट 90% है कि आने वाला है। कितने में, देखो मई की मैं बात करता हूँ तो मई लास्ट वीक, मई लास्ट वीक, या अगर मई में नहीं आया तो मतलब यहाँ पर देखो जून फर्स्ट वीक या सेकंड वीक के अंदर आ जाएगा। इन 2 महीने में 90% चांस है, मतलब 90% है कि इन 2 महीनों में आपका रिजल्ट आने वाला है। और यहाँ से देखो दोस्तों, जस्ट आपके रिजल्ट आएगा उसके जस्ट 1 महीने के बाद आपकी टाइपिंग होने वाली है। कितने महीने बाद, 1 माह का आपको टाइपिंग मिलेगा, टाइपिंग का समय मिलेगा। कितने का, 1 माह का। कितने का, 1 माह का या 1.5 माह का, बस इतना ही मिलेगा आपको। तो अभी से चीज़ें आप कवर कर सकते हो, अभी भी आपके पास टाइम है। देखो मई है और जून है, मतलब मई में आपका रिजल्ट आएगा। अगर आप 1 महीने पहले भी लगते हो तो काफ़ी आपकी मतलब टाइपिंग अच्छी हो जाएगी। और देखो टाइपिंग तो आपको करनी ही करनी है, लेकिन उसमें एक्यूरेसी भी रखना साथियों। टाइपिंग स्पीड मायने रखती है, उसके अंदर एक्यूरेसी भी मायने रखती है। मतलब 80 से ऊपर आपकी टाइपिंग, देखो एक्यूरेसी होनी चाहिए 80% से ऊपर, मतलब ज़्यादा गलती नहीं होनी चाहिए। जो भी आप प्रेस करो, कोशिश करो कि कम से कम चीज़ें गलत हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको चीज़ें अच्छी लगे अपने भाई को सपोर्ट जरूर करना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना नहीं भूले। तो इससे रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी नीचे कमेंट सेक्शन आप उसमें कमेंट कर सकते हैं।